टुनटुनी और गोरी खाने की तलाश में निकलते हैं। तभी उनकी मुलाकात रास्ते में कालू और उसकी पत्नी काली, उनका बेटा गोलू के साथ होती है। रुको रुको गोरी मौसी और टोनी बहन, तुम कहाँ जा रही हो दोनों? देखो काली, हमें मत रोको, हम खाने की तलाश में जा रहे हैं। गोरी मौसी, यहाँ से दूर एक जंगल में बहुत सारा खाना है। देखो काली बहन, अगर तुम्हें पता है तो तुम मुझे ले चलो, मेरी बेटी कल से भूखी है। देखो टोनी बहन, यहाँ से कुछ दूर एक किसान का खेत है जिसमें पूरा अनाज ही अनाज उगा रखा है। काली, हमें किसान के खेत में बिना पूछे खाना लेने नहीं जाना चाहिए। हाय हाय गोरी मौसी, हम किसान के खेत में किसान से पूछकर नहीं, चोरी कर कर उसके खेत का अनाज लेके आएंगे। क्या मांगने से वो किसान हमें देगा? चोरी नहीं काली, नहीं, हम चोरी करके नहीं खाएंगे। तो ठीक है मौसी, तुम्हें नहीं आना है तो तुम मत आओ। टोनी और गोरी मौसी वहाँ से वापस चले गए। बेटा गोलू, तुम्हारे पापा और मैं खाना लेने जा रहे हैं, तुम घर पर रहना। क्या माँ, मुझे घर पर रहने के लिए मत बोलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। बोलो बेटा, हम किसान के खेत में खाना चुराने जा रहे हैं, तुम वहाँ क्या करोगे? तुम्हें वहाँ नहीं ले जा सकते। नहीं पापा, मैं भी आऊँगा। कालू अपने पत्नी और अपने बेटे को लेकर अनाज चुराने चला गया। काली, यहाँ और भी पक्षी हैं, हमें खाना ध्यान से चुराना होगा। किसान ने अगर हमें अनाज चुराते हुए देख लिया तो हमें मार ही डालेगा। तभी वहाँ किसान पहुँच गया। देखो, मेरे से बगैर पूछे तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे खेत में घुसने की? तुम दोनों भागो यहाँ से, नहीं तो मैं तुम्हें इसी से मार डालूँगा। कालू और उसकी पत्नी किसान के खेत से अपनी जान बचाकर भाग आए। क्या हुआ गोलू बेटा, तुम चुप क्यों हो? माँ, जब तुम्हें पता था किसान हमें अपने खेत में नहीं घुसने देगा, तुम गई क्यों? गोलू बेटा, खाना लेने गए थे। पापा, हमें मेहनत करनी चाहिए, चोरी नहीं। पापा, चोरी करना पाप है, मुझे पाप का खाना नहीं खाना है। देखो पापा, आप मुझे प्रॉमिस करो कि आप आज के बाद कहीं चोरी करने नहीं जाओगे। गोलू बेटा, तू सही कह रहा है, गलती मेरी है। कोई बात नहीं माँ, गलती सबसे होती है। गोलू बेटा, मैं तेरे से वादा करता हूँ, आज के बाद हम किसी के खेत में खाना चुराने नहीं जाएंगे। टुनटुनी बेटा, बारिश शुरू हो गई है, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। गोरी मौसी टुनटुनी और उसकी बेटी को अपने घर ले गई। टुनटुनी बेटा, तुम मेरे साथ रहो, मैं यहाँ अकेले रहती हूँ। टुनटुनी और गोरी मौसी एक साथ रहने लगे और वहाँ कालू कौवा खूब मेहनत करने लगा। अपने पत्नी और अपने बेटे गोलू के साथ खुशी खुशी रहने लगा।